बंटा अपने हाथ में 2 तरबूज, ये बॉक्सर अपने हाथ में 2 तरबूज और ये लंबू अपने हाथ में 2 तरबूज लिए होता है। जहाँ जो भी ज्यादा देर तक तरबूज अपने हाथों में जमा कर रखेगा उसे पैसे मिलेंगे। जहाँ कुछ ही देर में लंबू का 1 तरबूज गिर जाता है और वही बॉक्सर के हाथ से भी 1 तरबूज गिर जाता है, लेकिन बंटा का तो एक भी तरबूज नहीं गिरता है। वही कुछ और देर में लंबू का दूसरा तरबूज भी गिर जाता है और लंबू हार जाता है और बॉक्सर का भी दूसरा तरबूज गिर जाता है। लेकिन इस बंटा ने तो कुछ गड़बड़ की होती है, जिससे तो इसका एक भी तरबूज नहीं गिरता। उसे जानने से पहले अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये इतना सा बंटा दोनों तरबूज लिए होता है और इन दोनों लोगों के तरबूज गिर जाते हैं, क्योंकि ये बंटा तो खाली तरबूज लिए होता है।